हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीए प्रदीप कालरा और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ट्रैवलिंग नॉलेज एंड मोर। यहाँ पर आपको रिव्यूज़ मिलते हैं ज़्यादातर क्लब महिंद्रा रिज़ॉर्ट के, क्योंकि मैं उसका मेंबर हूँ। ये 16th नंबर का रिव्यू होने वाला है और यहाँ पर ए टू जेड आपको सारी चीज़ों के बारे में पता चलने वाला है। जैसे कि यहाँ पर पास का फूड ऑप्शन, तो 3-4 किलोमीटर बाहर जाकर आपको फूड ऑप्शंस मिलेंगे और वाईफ़ाई आपको रूम में एक्सेस मिलेगा। इस तरीके के बहुत सारी ए टू ज़ेड सारी बातें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर ट्री हाउस है, यहाँ पर वाटर हाउस है, यहाँ पर 3 यहाँ पर हमारे स्विमिंग पूल हैं, रेस्टोरेंट, एक-एक करके सारी चीज़ें आने वाली हैं। तो पूरी वीडियो में आप बने रहिए और देखते रहिए। हमारा ये जो चैनल है, इसके अंदर आपको जितनी डिटेल में वीडियो आती है, इतनी किसी भी चैनल पर नहीं आती है। तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए। फ्रूट्स, जूस, टोस्टर, ये स्विमिंग पूल है रेस्टोरेंट से निकलते ही। रिसेप्शन पर बिल्कुल यहाँ तो अंधेरा हो रखा है। यहाँ पर रूम भी है। हमारा जो रूम है वो बाहर की तरफ है। नेचर रिजॉर्ट, नेचर, एक बेड, हीटर भी है, सोफा। यहाँ पर बच्चों के खेलने के लिए, छोटे बच्चे खेल सकते हैं। यहाँ कितना प्यारा बना हुआ है, देख सकते हैं। अरे वाह, ये देख सकते हैं सब ट्री हाउसेस हैं। यहाँ पर आप परचेजिंग कर सकते हैं। क्वालिटी का सब सामान दिखाई दे रहा है यहाँ पर। बहुत ही बढ़िया साफ सुथरे बने हुए हैं। आप यहाँ बिल्कुल आ सकते हैं स्पा के लिए। अच्छा, बार की सिटिंग एरिया। अरे वाह भाई वाह, ये तो बिल्कुल राजा महाराजा की तरह बार की सिटिंग है। आपको लगे ओके लीजिए। ये देखिए, हम आ गए हैं क्लब महिंद्रा नेचर रिजॉर्ट जयपुर का बोर्ड भी आपने देखा होगा। ये जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे ऑन रोड, आपको क्या करना है, सामने देखिए बोर्ड, छोटा सा बोर्ड दिख रहा है क्लब महिंद्रा का। आपको जब भी आप नेचर रिजॉर्ट आएंगे जयपुर, तो आपको कभी भी मोबाइल पर नेचर रिजॉर्ट का नहीं डालना है और एमईटी यूनिवर्सिटी डालना है। और जैसे ही एमईटी यूनिवर्सिटी आपको दिखाई देगी, उसके अपोजिट साइड में आना है। जैसे दिल्ली साइड से आएंगे तो एमईटी यूनिवर्सिटी आपको जैसे ही राइट साइड में दिखाई दे, उसके लेफ्ट साइड में एक मोड़ है, वहाँ पर बोर्ड भी लगा हुआ है छोटा सा। और अगर आप दूसरी साइड से आ रहे हैं तो लेफ्ट में आपको एमईटी यूनिवर्सिटी दिखाई देगी, तो आपको राइट टर्न लेना है। छोटा सा मोड़ है, देख सकते हैं इतनी छोटी रोड ही है। और यहाँ पर 1-2 रिजॉर्ट भी हैं। एकदम ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ कुछ भी नहीं है, बिल्कुल खाली सा। लेकिन इसके बारे में सुना बहुत है, मैं भी पहली बार आ रहा हूँ। बोर्ड तो लगे हुए हैं हर जगह कि यहाँ पर क्लब महिंद्रा का रिजॉर्ट है। चलिए आइए, हम सुबह निकले थे 8:30 बजे और अब लगभग 3 बज रहे हैं। बीच में हमने लंच भी किया था। तो यहाँ पर ये रहा नेचर फॉर्म्स लिखा है। ये तो नहीं है शायद, कहीं पर और भी लिखा हुआ है। यहाँ यही है, नीचे लिखा हुआ है क्लब महिंद्रा। देखिए छोटू सा बोर्ड है क्लब महिंद्रा का। राइट साइड में पार्किंग है और लेफ्ट साइड में आगे जाकर रिसेप्शन है शायद। कुछ ज़्यादा ही नेचर हो गया। ये है सामने रिसेप्शन। ये देखिए, ये एंट्रेंस है और यहाँ पर एंट्रेंस के बाद एकदम से आपको रिसेप्शन नहीं आएगा। जैसा जगह होता है अजीब सा है, लेकिन ये एंट्रेंस पर रिसेप्शन नहीं आएगा। रिसेप्शन है 2nd फ्लोर पर। यहाँ पर एंट्रेंस पर आएगा आपके पास रेस्टोरेंट, और रेस्टोरेंट में आपको ब्रेकफास्ट के समय दिखा देता हूँ। समय क्या क्या है बुफे में। फ्रूट्स, जूस,
टोस्टर, बेकरी आइटम्स। अब थोड़ा 10:30 है तो ख़त्म होने वाला है। सांभर, इडली, छोले, मेदू वड़ा, आलू प्याज पराठा। लाइव काउंटर है छोटा सा, और मसाला ओट्स, पनीर चीला, साबूदाना खिचड़ी, और ये है सैलड। बहुत बड़ा ऑप्शन नहीं है, बहुत बड़ा एरिया नहीं है इनके पास, लिमिटेड ऑप्शन ही रखते हैं। और यहाँ से व्यू देख सकते हैं आप रेस्टोरेंट से बाहर का, गजब का व्यू। ये देखिए, ये स्विमिंग पूल है रेस्टोरेंट से निकलते ही। यहाँ पर इनके पास एरिया है पार्टी वगैरह करने के लिए। ये काफ़ी अच्छा जगह है, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा ये। यहाँ पर आप सर्दियों में धूप भी सेक सकते हैं, तो एक अच्छा एरिया है। आपको इतना फुल डिटेल रिव्यू कहीं नहीं मिलेगा। इस वीडियो पर आप जब बने रहेंगे तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि बाहर खाने के ऑप्शन क्या है, वाईफाई है या नहीं है। ये हम थोड़ा एग्जिट की तरफ आ गए हैं। चलिए मैं अब आपको रिसेप्शन पर लेकर चलता हूँ और दिखाता हूँ रिसेप्शन का एरिया। यहाँ से एंट्री है हमारी, वापस से आगे में। ये एंट्री, और ये देखिए मैं चल पड़ा हूँ रिसेप्शन के लिए। एक लिफ्ट और है यहाँ पर जो जनरली स्टाफ यूज करता है। बहुत ही छोटी सी लिफ्ट है, इतनी छोटी लिफ्ट है कि यहाँ 2 या 3 लोग ही खड़े हो सकते हैं। चलिए आ गए हैं हम रिसेप्शन पर। बिल्कुल यहाँ तो अंधेरा हो रखा है। यहाँ पर रूम भी है। हमारा जो रूम है वो बाहर की तरफ है, नेचर रिजॉर्ट, नेचर। और ये है पूरा रिसेप्शन का एरिया। देख सकते हैं, छोटा, बहुत बड़ा रिसेप्शन नहीं है। रिसेप्शन से बाहर का व्यू थोड़ा अच्छा व्यू है, ग्रीनरी ज़्यादा है। रिसेप्शन से बाहर निकल रहे हैं। इसी बिल्डिंग में होटल यूनिट और स्टूडियो वगैरह भी है। हम तो रुके थे नेचर स्टूडियो में, और ये है होटल यूनिट। तो आप देख सकते हैं जैसे हर एक रूम में जनरली क्लब महिंद्रा में होता है वॉशरूम, और एक बेड, हीटर भी है, सोफा, और बड़ा टीवी है यहाँ। कई जगह तो छोटा होता है, यहाँ एलसीडी काफ़ी बड़ा है पढ़ने के लिए। यहाँ पर टेबल है, और यहाँ से व्यू देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा व्यू है। केटल और रेफ्रिजरेटर, साथ में थोड़ी सी जगह अलमीरा जैसे हर जगह होती है, और थोड़ा सा सामान रखने के लिए। अलमीरा के अंदर लॉकर भी होगा ना, जैसे लॉकर होता है हमेशा,
वैसा ही ये रहा लॉकर, थोड़ा सा ये रहा लॉकर भी है। तो ये था होटल यूनिट, ये है रूम्स। यहाँ पर आपको बिल्कुल होटल वाली फीलिंग आएगी, आपको बाहर जाना पड़ेगा। देखिए जो स्विमिंग पूल का एरिया था, रेस्टोरेंट, ये है स्टूडियो रूम। ये बिल्डिंग में है, मेन प्रीमाइसेस में ही है। और ये देखिए बाथरूम, एक अच्छा से यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर है नहाने के लिए जगह। तो देख सकते हैं आजकल क्लब महिंद्रा के अंदर हमारे पास ये लगे ही होते हैं। और हेयर ड्रायर है, अलमीरा है एंट्री पर ही, ये देख सकते हैं। इसके अंदर भी हमारा पहले की तरह जैसा स्टूडियो होटल यूनिट में भी दिखाया था, तो अंदर लॉकर रहता है। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास एक्स्ट्रा आ गया माइक्रोवेव, मेरे ख्याल से होटल यूनिट में नहीं होता है। हमारा छोटा सा रेफ्रिजरेटर है, वाटर बोटल्स हैं जो पहले नहीं होती थी, अब शुरुआत हो गई है। मैंने पहली बार देखी है, ये 15 क्लब महिंद्रा हो गए हैं जाते हुए, अब शुरुआत हुई है शायद इसकी। हमारे पास LCD मिलेगा, सोफा कम बेड है, बेड है हमारे पास, साथ में लैंप। यहाँ ठंडक हो जाती है इसलिए यहाँ हीटर भी रहता है। और यहाँ से व्यू आप देख सकते हैं, कितना प्यारा व्यू है। और आप धूप का भी आनंद ले सकते हैं, इतनी बढ़िया धूप मिलेगी आपको। अगर आपको कुछ स्टडी करनी है तो उसके लिए भी हमारे पास अवेलेबल है। यहाँ ये है हमारा ग्रांड स्टूडियो, स्पेशल रिक्वेस्ट पर इन्होंने मुझे अलाउ किया है। तो ये है हमारे पास सोफा कम बेड। तो ये 1 BR के जैसा है थोड़ा सा, और थोड़ा एरिया बड़ा है, यहाँ देख सकते हैं। थोड़ा एरिया ज़्यादा है, यहाँ से भी व्यू है। ओके ओके, यहाँ से व्यू नहीं है, बस एक विंडो है। और इसमें देख सकते हैं थोड़ा वॉशरूम का एरिया थोड़ा सा बड़ा है इन कंपेयर टू अदर स्टूडियो एंड होटल यूनिट्स। लेकिन हमारा जो नेचर स्टूडियो था उसका वॉशरूम सबसे बड़ा था, हीटर और लगभग सब कुछ पहले की तरह है। ये थोड़ा 1 BR की तरह है, थोड़ा एरिया इसमें ज़्यादा बड़ा हो गया है। अलमीरा भी वैसा ही है। ये जैसे ही हम बाहर निकलते हैं तो ये बता रखा है हैप्पी हब, खेल जोन, अलग अलग जगह बता रखी है। सब कुछ इसी एरिया में है, उधर नहीं है कुछ भी। अच्छा उधर पूल है बस, हाँ पूल अभी देखा था मैंने। और वो क्या है सामने? अच्छा ये ऑफिस है। और यहाँ पर न्यू ईयर प्रोग्राम हुआ था, बैंक्वेट हॉल है। हाँ, तो यहाँ पर हमारा न्यू ईयर का प्रोग्राम हुआ था, उसका मैंने वीडियो बना ही लिया, वो आ जाएगा। साथ में देखिए नेचर रिजॉर्ट है, तो कितनी बढ़िया हमें पानी की आवाज़ सुनाई दे रही है। यहाँ पर बैडमिंटन कोर्ट बना हुआ है, बास्केटबॉल है, और कुछ आई थिंक पेमेंट बेसिस पर रेंट पर मिल जाती होंगी, साइकिल्स वगैरह है ना। आप चिड़िया की आवाज़ सुन सकते हैं, कितनी प्यारी आवाज़ आ रही है। शूटिंग एरिया ये सब बना रखा है, खेल जोन। तो कौन कौन सी एक्टिविटी है यहाँ पर? यहाँ पे सर बैडमिंटन हो जाएगा, बास्केटबॉल हो जाएगा, आपका आर्चरी हो जाएगा, राइफल शूटिंग हो जाएगी आपकी, ओके, ट्रैम्पोलिन हो जाएगा। यहाँ पे कॉन्ट्री सेशन रहता है इवनिंग में। ओके, और हमारे 3D शो रहते हैं, काफी ओके। और ये क्या है? यहाँ पे वो है सर हमारा पोट्री सेशन जो रहता है यहीं पे होता है सर। किस चीज का? पोट्री सेशन। पोट्री, अच्छा ओके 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 ओके, ठीक है। ये हमारा बच्चों के लिए और बड़ों के लिए, दोनों के लिए है। और ये क्या है? ये जो डोल हाउस, ओके, यहाँ पर बच्चों के खेलने के लिए, छोटे बच्चे खेल सकते हैं यहाँ। कितना प्यारा बना हुआ देख सकते हैं। अरे वाह, तो ये चार्जेबल है क्या? नहीं, ये बच्चों के लिए। और ये ऊपर, अच्छा ऑफिस है ये। और ये क्या कुछ सेल करने के लिए? ओके,
ये बैंगल्स वगैरह कुछ यहाँ की आइटम्स हैं। ये बैडमिंटन कोर्ट। ये है अब हमारे पास यहाँ ट्री हाउस, स्पा और जिम वगैरह है। तो ये सब भी क्लब महिंद्रा मेंबर के लिए एक्सेसिबल है ये सब। इसमें मतलब वो स्पा हो गया, जिम हो गया, पूल हो गया, ये सब एक्सेसिबल है। रूम अभी ओपन नहीं हुए हैं। ओके, ये क्या है? ये सिटिंग एरिया है सर। ओके, ये देख सकते हैं कितना प्यारा एरिया है ट्री हाउस का ये। यहाँ पे कोई नहीं। ओके, मतलब क्लब महिंद्रा मेंबर भी आ सकते हैं, चाहे बुकिंग उनकी यहाँ नहीं है तो भी आ सकते हैं, है ना? ओके, ओके, ये रिसेप्शन एरिया। ओके, ट्री हाउस रिसेप्शन एरिया। ये देख सकते हैं सब ट्री हाउसेस हैं। ये ट्री जो है नेचुरल ट्री है या बना रखे हैं इसके लिए? ओके, देखिए कितना प्यारा बना हुआ है, कितना प्यारा लुक है यहाँ पर। ऐसा लगेगा आपको बिल्कुल ग्रीनरी के बीच में ही आ गए हैं आप। देखिए ये ट्री हाउस के ऊपर बिल्कुल जाने के लिए रास्ता है और ये है शॉप हमारी यहाँ पर। यहाँ पर आप परचेजिंग कर सकते हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी का सब सामान दिखाई दे रहा है यहाँ पर। है ये भी ओके। आपको लगेगा ही नहीं कि आप जंगल के अंदर नहीं है, बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे आप जंगल में। ये क्या है? स्पा। अच्छा, तो स्पा कराने के लिए यहीं आना होगा, तो दिखा दीजिए। यहाँ पर तो हम भी आ सकते हैं ना वैसे क्लब महिंद्रा मेंबर्स। तो ये स्पा के लिए है, आपको अगर स्पा कराना है तो आप यहाँ पर आ सकते हैं। और इसके क्या मेन्यू वगैरह कुछ चार्जेस वगैरह कुछ होंगे यहाँ। देखिए कितना प्यारा है, बहुत ही प्यारी खुशबू भी आ रही है यहाँ। अब हम यहाँ से निकल रहे हैं बाहर की तरफ। यहाँ स्विमिंग पूल अलग है, जो वहां पर था अलग है? 3 है? ओके, 3 पूल है। वाह भाई वाह, ये ओएसिस पूल का नाम है। ओके, देख सकते हैं आप कितना प्यारा साफ सुथरा पूल है और इतना मतलब हैपनिंग एरिया। यहाँ पर आप बैठेंगे नेचर के पास बिल्कुल, तो काफी अच्छा है। तो हम ज़्यादा ठंड में आए तो ठंडक होने की वजह से यहाँ पर ज़्यादा टाइम बिता नहीं पाए। तो यहाँ से हम आगे बढ़ रहे हैं। अब कहाँ जा रहे हैं हम? जिम में जा रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर जिम भी है और जैसे मैंने रणथंभौर में भी दिखाया था आपको, जिम था वहाँ पर, यहाँ पर भी जिम है। ये ऊपर ये वैसे देखा मैंने जिम होता है, लेकिन लोग यूज कम ही कर पाते हैं क्योंकि थोड़ा आराम करने आते हैं। बहुत ही ज्यादा फिटनेस फ्रीक होते हैं तो अलग बात है। ये है जिम और यहाँ पर आप मशीन पर मल्टी एक्टिविटीज कर सकते हैं। ट्रेडमिल है और थोड़ा सा 2-3 मशीन्स हैं। ये है नेचर रिजॉर्ट में जिम। अगर आपका मन कर रहा है कुछ सेहत बनाने का तो आप बना सकते हैं, साफ सुथरा है बिल्कुल। जिम से निकलने के बाद स्पा की तरफ जा रहे हैं। ये है स्पा, जहाँ पर आप स्पा करा सकते हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया साफ सुथरे बने हुए हैं। आप यहाँ बिल्कुल आ सकते हैं स्पा के लिए। नेक्स्ट हम
बाहर भी रेस्टोरेंट है, कोई भी यूज कर सकता है। ओके सेपरेट बुकिंग होती है, ओके ओनली डिनर होता है, तो वहाँ पे जा रहे ओके। तो मतलब हम भी आ सकते हैं यहाँ हैं। पर? हाँ, बुकिंग करानी पड़ती है या आकर आला काटे वगैरह? यहाँ पे आला कार्ट नहीं होते, यहाँ पे लाइव काउंटर लगे रहते हैं। ओके मेन कोर्स ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन रहते हैं। ओके। जैसे नॉनवेज दोनों ही रहते हैं। जैसे हमने देखा था कॉर्बेट में भी एक बार बारबेक्यू लगता है, तो ये उसी टाइप का मुझे लग रहा है। तो ये मेरे ख्याल से आसपास अगर दिल्ली के देखें तो क्लब महिंद्रा कॉर्बेट से भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे, क्योंकि यहाँ ग्रीनरी के मामले में तो ये उसको भी फेल कर रहा है, और इतने सारे ऑप्शंस हैं, पूल्स हैं। ये हाँ जैसे ओपन यहाँ पर हमारा डिनर रहता है, तो ये हमारे क्लब महिंद्रा रिसेप्शन से बुकिंग हो जाती है इसके रेस्टोरेंट से। तो यहाँ काफ़ी हैपनिंग रहता है इवनिंग में। आई थिंक इवनिंग में ही बस डिनर ही चलता है, तो कुछ वहाँ पर चार्जेस वगैरह तो वहीं रिसेप्शन पर होंगे, इसके रेस्टोरेंट से ही होते होंगे। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कहाँ चले हम? बार? हाँ जी, जो नूर महल कह रहे थे वो बार है। आपको इतना डिटेल्ड वीडियो कहीं पर भी नहीं मिलेगा, ये आपने मेरी बाकी और सब रिजॉर्ट की भी वीडियो देख सकते हैं। अच्छा बार की सिटिंग एरिया, अरे वाह भाई वाह, ये तो बिल्कुल राजा महाराजा की तरह बार की सिटिंग है। आपको लगेगा कि आप बिल्कुल राजा महाराजा की तरह ही आनंद उठा रहे हैं। यहाँ तो दोबारा आना पड़ेगा थोड़ा सा सही मौसम में, 2-3 दिन के लिए। अभी हम 3 नाइट के लिए आए थे, लेकिन हम पूरा एक्सप्लोर कर ही नहीं पाए। ओके लीजिए, मैंने लाइट ऑन कर ली है। ये है नूर महल के नाम से, ये देखिए बार है, और ये बार मेन्यू है। देख सकते हैं आप, नॉन अल्कोहल, अल्कोहल सब कुछ है यहाँ पर। तो सब लोगों को थोड़ा सा आइडिया लग जाता है कि भाई क्या है बियर। तो बियर आपको 300 रुपीज़ की मिलेगी, जो कि बहुत ही रिजनेबल रेट है यहाँ के हिसाब से। आप कहीं पर भी बार में जाते हैं तो 400-500 की तो बियर मिलती ही है आपको। इतनी बढ़िया वीडियो बनाने में स्टाफ का बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि यही हमें दिखा रहे हैं, अदरवाइज तो मैं यहाँ भूल भुलैया में खो ही जाता, इतना बड़ा रिजॉर्ट है। ये चेकआउट टाइम है इस समय, तो ये पूरा रिसेप्शन को छोड़कर मेरी हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर भी इस समय पीक टाइम होता है। सब 11 बजे के आसपास, 10:30 बजे सब चेकआउट कर रहे होते हैं। ये कहाँ पर आए हैं अब हम? हाँ अच्छा, ये कहाँ जा रहे हैं अब हम? वाटर हाउस। अच्छा हैप्पी हब कहाँ पर है? यहीं पर है हैप्पी हब। ओके जगह जगह साइन लगे हैं कि आपको कहाँ कहाँ जाना है। अच्छा हैप्पी हब आ गए हम। बिलियर्ड टेबल, टीटी, तो बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन बाहरी एरिया भी होने की वजह से काफ़ी स्पेशियस है। ये देखिए व्यू के लिए आप यहाँ धूप का आनंद ले सकते हैं।
देखिए क्या प्यारा व्यू है। ग्रीनरी आपको इतनी तो टुंगी में भी नहीं मिल रही थी जितनी यहाँ पर मिल रही है। ये देखिए वाटर हाउस। ये देखिए पानी में बने हुए, फ्लोटिंग नहीं होंगे, फिक्स होंगे या हल्के से हिलते भी हैं। ओके। ये देखिए सब आप वाटर हाउस में रह सकते हैं। ये जैसे रूम है, ये पानी है। आपको कितने हैं? 9 है ये। देखिए ये सब वाटर हाउस है। अगर कोई रूम अवेलेबल हुआ, चाहे चेकआउट पर भी साफ भी नहीं हुआ, तो भी मैं उसका रिव्यू भी आपको दिखा दूंगा। देखिए जब आप यहाँ रुकते हैं तो आपको रेगुलर पानी की आवाज़ आती है फाउंटेन वगैरह के थ्रू, तो बहुत ही अच्छा लगता है। अरे यहाँ पर डक भी हैं, ये देखिए। अरे वाह, देखिए आप यहाँ पर अगर हैं और बाहरी ये भी है, वाह वाह वाह, इससे अच्छा और क्या मिलेगा आपको। ये एक आर्टिफिशियल है। ओके, ये देखिए वाटरफॉल है। तो ये है ट्री हाउस। ये क्लब महिंद्रा के अंडर में नहीं है, वाटर विला कह सकते हैं, वाटर रूम कह सकते हैं, क्योंकि इनकी सेपरेट बुकिंग है, क्लब महिंद्रा के थ्रू नहीं है। देखिए स्पेशियस वॉशरूम है। थोड़ा लाइट नहीं है अभी, मैंने स्पेशल रिक्वेस्ट पे बोला है, अभी लाइट वगैरह नहीं है। चेकआउट हो चुका है, अभी अंडर क्लीनिंग है ये। तो मे बी पॉसिबल फ्यूचर में हमें मिल जाए। देखिए एसी, एक अच्छा सा बेड, अलमीरा, सोफा। और बेस्ट पार्ट क्या है, आप यहाँ से देखिए और आपको पानी ही पानी मिलेगा, और डक भी है यहाँ पर। तो बहुत ही बढ़िया लग्जरी रूम का फील आएगा अगर आप यहाँ पर आएंगे तो। जो रूम का व्यू दिखाया था वो थोड़ा बड़ा रूम था, ये उससे थोड़े से छोटे रूम है। बाकी सब एक तरीके से वो बड़ा, 2 रूम बड़े थे। और ट्री हाउस में भी रूम अंदर से ऐसे ही हैं, बस वो ऊपर बने हुए हैं, बाकी सब ऐसे ही है। तो जैसा कि मुझे लग रहा था हैप्पी हब में कार्ड गेम्स वगैरह नहीं है, तो हैप्पी हब यहाँ पर 2 पार्ट में है। यहाँ पर आप अलग से लूडो, चेस वगैरह खेल सकते हैं। और देखिए ऐसा हैप्पी हब नहीं देखा, बिल्कुल रॉयल। आप सोफा पे बैठिए अच्छे से और एकदम लग्जरी आनंद लीजिए। कितना बढ़िया बना हुआ है, बहुत ही बढ़िया। यहाँ पर आकर के अगर 1-2 दिन आप केवल यहीं का ही पूरा आनंद लेंगे तो भी आप पूरा टाइम स्पेंड नहीं कर पाएंगे, इतना बड़ा बढ़िया बना हुआ है ये। 2 पूल देख चुके हैं ऑलरेडी, एक रेस्टोरेंट के पीछे था, एक और था, और एक है ये तीसरा इन्फिनिटी। तो यहाँ पर 3 पूल है। और सभी में हम क्लब महिंद्रा मेंबर्स एक्सेस है ना, सब में, सब जगह एक्सेस है। और ये देखिए ये ऊपर बना हुआ है, ये नीचे जो अभी हम गए थे गेम जोन था जो नीचे, यहाँ बैडमिंटन और बास्केटबॉल एरिया था, और यहाँ पर ऊपर बना हुआ है ये। बहुत ही बढ़िया प्रॉपर्टी बनी हुई है, रिकमेंडेड है, सबको आना चाहिए। जयपुर से 1 घंटा पहले है अगर आप दिल्ली से आएंगे तो। और बिल्कुल राइट में आपको एमईटी यूनिवर्सिटी है और लेफ्ट में ये है। यहाँ
अच्छा, खुद ही यहाँ पर इसको यूज भी करते हैं आप? अच्छा, ओके। तो यहाँ पर कुछ खेती का काम भी होता है इनका। तो ये था, यहाँ पर हमारा रूम आ गया। अब ये नेचर स्टूडियोज हैं सब, 6 नेचर स्टूडियो जहाँ हम रुके हैं। तो ये पूरा मैंने कवर किया है, पूरा इतना बड़ा रिजॉर्ट। अब मैं आपको फाइनल वर्डिक्ट बताऊंगा। तो चलिए फाइनली बात करते हैं, आपको यहाँ आना चाहिए या नहीं। ये हमारा रूम है। कितने रूम है यहाँ पर? 72 रूम्स। तो ये तो एसोसिएट प्रॉपर्टी है ना? नहीं सर, ये एक्वायर्ड प्रॉपर्टी, ये दिस इज टेकन ओवर बाय। अच्छा, ये टेकन ओवर है? मुझे लगा था एसोसिएटेड है ये। नहीं। लेकिन इसमें तो वो था ना, मेरे ख्याल से वो अलग अलग टाइप के ट्री हाउस या रूम वो जो है वो हमारे अंडर में नहीं है। अच्छा, वही मैं कह रहा हूँ ना, वो तो वो नहीं है, वो अलग है, वो किसी और की प्रॉपर्टी है क्या? वो ट्री हाउस के नाम से ही रन हो रही है आज। ओके, मेरे ख्याल से वाटर में भी है या? तो वो हम बुकिंग करा सकते हैं क्या? वो आप ऑनलाइन साइट से मतलब क्लब महिंद्रा के थ्रू बुकिंग नहीं होता है वो? नहीं सर, उसका बुकिंग जो है वो ट्री हाउस रिजॉर्ट की वेबसाइट से होता है, बाकी एमएमटी गोआईबी हो गया उससे। ओके, लेकिन मुझे शायद पता चला था कि ऐसा भी है शायद 2 नाइट यूज होकर वो हो जाता है बुकिंग, ऐसा नहीं है कुछ? सर वैसा तो कोई नहीं है। अच्छा, जैसे कभी होता है कि जब रूम्स की शॉर्टेज रहती है, ओके, हमारे पास जब यहाँ पे फुल हाउस चलता है और एक्स्ट्रा बुकिंग हो जाती है तो फिर हम वहाँ शिफ्ट करते हैं। ओके, तो ये पूरा 72 रूम्स क्लब महिंद्रा के अंडर में स्टूडियो है सब? नहीं सर, होटल यूनिट्स हैं और स्टूडियो। कितने कितने होटल यूनिट? होटल यूनिट्स 36 है एंड फ्रेश चार्जेस स्टूडियो। ओके, 6 आपके नेचर स्टूडियोज हैं, 3 ग्रैंड स्टूडियोज हैं और 16 स्टूडियोज। तो इनमें क्या डिफरेंस है? स्टूडियोज और नेचर स्टूडियोज में सिर्फ यही डिफरेंस है कि ये बिल्डिंग से बाहर है, ओके, स्टूडियोज जो है वो उसी बिल्डिंग में जहाँ पे अभी रिसेप्शन है। ओके, मतलब ये थोड़ा इस टाइप का, थोड़ा अलग हर टाइप का बना है। और ग्रांड स्टूडियो ग्राउंड फ्लोर पे 3 यूनिट है, वो थोड़े 1 BR के सेटअप में। ओके, ऑलमोस्ट एक 1 BR जैसा सेटअप है। ओके, ओके, इसमें आपको सेपरेट लिविंग रूम हो जाता है। ओके। आज आपके सामने लेकर आया हूँ रिव्यू, किस चीज का है? यह है नेचर रिजॉर्ट जयपुर क्लब महिंद्रा, और यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ स्टूडियो रूम, जो नेचर स्टूडियो रूम के नाम से है। देखिए बिल्कुल नेचर में, ये थोड़ा इस जो होटल का रिजॉर्ट का जो मेन बिल्डिंग है उससे साइड में बना है, जैसे झोपड़ी होती है उस टाइप का थोड़ा सा दिया हुआ है इसको लुक। ये देख सकते हैं आमने सामने 2 रूम है। यहाँ मेरा अभी फ्रेंड आने वाला है मनोज, उसे 205 मिला है, मुझे 206। बाहर बैठने की जगह है, अभी इतना क्लीन हुआ नहीं है। देखिए रूम काफी स्पेशियस रूम है, और यहाँ पर सबसे पहले देखिए जो बेड है, डबल बेड, ऐसा जॉइंट नहीं है, 2 सिंगल बेड अलग अलग लग रहे हैं, जैसे 2 अलग अलग सिंगल बेड होते हैं। और साथ में हमारा टेलीफोन है, पुराने टाइप के बटन्स हैं। ऊपर हट की होने की वजह से आप देख सकते हैं शेप कैसी है। ज्यादा ठंड से बचने के लिए हीटर भी है, जो हमने बिन्सर में देखा था। हमारे पास माइक्रोवेव है, छोटी टेबल है स्टडी वगैरह के लिए, पानी है। टीवी पहली बार मुझे दिखाई दिया इतना बड़ा, वरना छोटे टीवी होते। हमने 20 से ज़्यादा रिजॉर्ट कवर किया, लेकिन इतना बड़ा टीवी कहीं नहीं था। और यहाँ पर हमारे पास छोटा सा कटलरी वगैरह के लिए, सामान रखने के लिए जगह है, सोफा कम बेड है। और असली चीज़ है इस रूम की, जिसे देखकर आप बिल्कुल दंग रह जाएंगे, और वो है यहाँ का वॉशरूम। वॉशरूम कम रूम कह सकते हैं आप। अलमीरा यहाँ पर है, और सॉरी ठंड की वजह से मुझे थोड़ी खांसी हो रही है। लॉकर भी है, जो होता है बिल्कुल टिपिकल क्लब महिंद्रा स्टाइल में। ये देखिए काफी सामान रखने के लिए, बल्कि सामान भी, ये वॉशरूम है जिसके अंदर सामान रखा है, देखिए। और ये देखिए इतना बड़ा वॉशरूम, ये देखिए ये वॉशरूम है इतना बड़ा, अरे बाप रे,
बताओ, मैंने इतना बड़ा वॉशरूम नहीं देखा आज तक किसी भी रिजॉर्ट में, किसी भी होटल में। इतना बड़ा, बहुत ही बड़ा है। शायद वीडियो में ना पता चल रहा हो, लेकिन काफी बड़ा है। सॉरी। ये सब कुछ क्लब महिंद्रा की स्टाइल में सब कुछ है। और लेकिन आप देख सकते हैं क्या गजब का है, बिल्कुल मजा ही आ गया। तो ये था रिव्यू। ये है नेचर रिजॉर्ट, आप जरूर आइए। बहुत ही बढ़िया रूम है और बहुत ही बढ़िया मौसम है, बहुत ही बढ़िया रिजॉर्ट है। मैं इस रिजॉर्ट की A to Z आपको सारी बातें अभी बताऊंगा, क्या है, कहाँ से आना है, कहाँ जाना है, सारी चीजें बताऊंगा। ठीक है, मिलते। अच्छी अच्छी बातें हो गई, कुछ आपको बताते हैं इनकी कमियां भी। ये देखिए, ये ऊपर नीचे नहीं कर सकते हम। क्या है ये, क्यों नहीं कर सकते हैं, क्या है, ये रहा। चलिए करें, देखिए हो रहा है और इतनी मुश्किल से। और देखिए यहीं पर रुक गया है और ऊपर नहीं हो रहा है, इसकी हालत खराब है। और ये देखिए कितना गंदा हो रखा है। ये 2 बार खराब हुआ, 3 रात में 2 बार खराब हुआ। ये 2 बार ठीक करवाया है। ये देखिए, ये भी देखे ऊपर जा रहा है या नहीं, बहुत ही मुश्किल से जा रहा है, लेकिन हालत इसकी खराब है। ये बिल्कुल बंद है, इसका कोई यूज नहीं है। अब हम जाने की तैयारी करें। मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ। ये देखिए, ये आपको दिखाई दे रहा है। ये बच्चों ने पहले दिन, फर्स्ट नाइट की बात है, हमारे 2 रूम थे आमने सामने। तो हमने 2 रूम में बुकिंग कराई थी और 6 लोग थे। यहाँ पर बैठकर हमने स्नैक्स वगैरह लिए थे, हल्के से गिर गए थे। 3 बार सफाई हो चुकी है, लेकिन इन्होंने अपने आप से एक बार भी रूम को क्लीन करा 3 बार, लेकिन एक बार भी रूम में इन्होंने ये चद्दर को चेंज नहीं करा है। जब तक हम इसे बोलेंगे नहीं, इनसे कुछ नहीं होगा। गर्मी का अगर मौसम होगा तो इतने बड़े रूम में केवल एक फैन है। यहाँ पर इतने बड़े रूम में एसी है, लेकिन कई बार एसी लाइट ना हो या काम ना कर रहा हो तो पंखे का भी अपना यूज है। अगर यूज नहीं होता तो यहाँ भी लगाते ही नहीं। यहाँ लगाए तो कम से कम एक जगह यहाँ देख सकते हैं होनी चाहिए। इतने बड़े रूम में एक ही पंखा, ये भी ठीक नहीं है। ये है निम्स यूनिवर्सिटी और यहाँ पर है दुनिया भर के खाने पीने के ऑप्शन। यहाँ से 1-2 किलोमीटर ही है। यहाँ खूब खाने पीने के ऑप्शंस हैं, रेस्टोरेंट, ये वो आसपास वहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है खूब रेस्टोरेंट।
चलिए फाइनल वर्डिक्ट की बात करते हैं कि यहाँ पर आपको आना चाहिए या नहीं। तो यहाँ तो ज़रूर आना बनता है, बहुत अच्छा है। आप पूरी वीडियो देख चुके हैं तो आपको मालूम चल गया होगा कि कितनी सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। हाँ, हमारा न्यू ईयर पर जो सेलिब्रेशन था उसका इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा, क्योंकि फूड बिल्कुल भी अच्छा नहीं था और प्रोग्राम भी ज़्यादा अच्छा नहीं था, ठीक-ठाक था, एवरेज था। और हम 3-4 साल से न्यू ईयर पर जा रहे हैं तो वहाँ हमें ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ फूड तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। ट्यूसडे था, हम वैसे भी वेजिटेरियन हैं, वेजिटेरियन ऑप्शन बहुत ही कम थे और जो थे वो भी बिल्कुल अच्छे नहीं थे। खाने के मामले में इतना अच्छा नहीं था, प्रोग्राम भी नहीं था। अपार्ट फ्रॉम न्यू ईयर सेलिब्रेशन अगर हम बात करें, बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप देख सकते हैं कितनी ग्रीनरी है और आप यहाँ पर 1-2 दिन रहें और यहाँ से कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहीं पर रुकिए और यहीं पर ही आप एन्जॉय करिए। अब आप यहाँ तक आ गए हैं तो मेरे अगर आप चाहें तो और भी रिव्यूज़ देख सकते हैं। क्लब मंदिरा के मोर देन 15 रिज़ॉर्ट के रिव्यू हैं और भी आने वाले हैं। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको अच्छी लगी है। आपको कमेंट करना है और उसमें कुछ भी आपको किसी भी रिज़ॉर्ट के बारे में पूछना है तो कमेंट से पूछ सकते हैं। इस रिज़ॉर्ट के बारे में भी कुछ पूछना है तो वो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी तक यहाँ पर ट्री हाउस और जो वाटर हाउस है वो दोनों क्लब महिंद्रा के थ्रू बुकिंग अभी स्टार्ट हुई नहीं है, लेकिन नियर फ्यूचर में वो भी उम्मीद है कि वो भी स्टार्ट हो जाएगी। आप एक्सेस हर जगह ले सकते हैं। जैसे ये इस समय जहाँ मैं बैठा हूँ, ये ट्री हाउस के पास का लोकेशन है। तो आप यहाँ पर 3 स्विमिंग पूल है और बहुत सारा एरिया है। तो आप यहाँ ज़रूर आइए, एन्जॉय करिए, बहुत ही अच्छा रिज़ॉर्ट है।